होम आता है चलता है, होम आता है उसमें पावर के और है एडजस्टमेंट यहाँ पर है है ना। वो जो राइट प्लेट है उसके एक बोल्ट खाली लूज करके आपको प्लेट घुमानी है। ये 60 पे एडजस्ट किया हुआ अच्छा है। उसको घुमा दो बाहर, ठीक है इस तरफ घुमा दो 52 की होगी। अपने आप को दूसरे की जरूरत नहीं है वो सब टेम्परेचर करना पड़ेगा, ऑटोमेटिकली पैरेलल हो गई, ट्रैक को परपेंडिकुलर रैंपिंग देखो, डी रैंपिंग 25 सेकंड बाद सेट 5 करने सेकंड से निकल गई होल्ड करने तक 25 सेकंड। वो होल भी नहीं है, वो साइड से तोड़ लगता है। होल भी एकदम परफेक्ट है सर। नहीं वो परफेक्ट होल नहीं, होम की बात कर रहा था। जैसे हमारे आप देखो पुराना होल है ना वो, तो पुराने होल पे आप ऐसे उंगली फिंगर घुमाओगे तो थोड़ा सा वो टच होगा आपको देखो। आप देखिए जैसे हाँ वही टच करता है बर ना, आती है उसको बोलो। हाँ इसके लिए आएगी बर। इसमें नहीं है, इसमें उधर आती है अपोजिट डायरेक्शन, ड्रिलिंग डायरेक्शन में इधर नहीं है लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में आती है। वो क्या होता है फाइनली जब लास्ट का फिल्म बचती है ना छोटी सी, ये उसको तोड़ देता है, काटता नहीं है, तोड़ देता लास्ट में। हाँ इसकी वजह से थोड़ा सा हल्का आ जाता है। चलो ठीक है, मतलब 22 सेकंड के अंदर सेटिंग टू फाइनली होल्ड ड्रिलिंग तक। और दूसरा वन एडवांस से ये भी लाइट वेट और दूसरा चैम्पिंग की जरूरत नहीं है, डीक्लैंपिंग भी तुरंत होता है। मतलब 22 से 25 सेकंड फ्लेम के साथ होल्ड। पार्ट अपने को मिलेगा ना बाद में।